सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हमारे पास एक एम्पलीफायर है जो कि 150 वाट मोनो में है। ठीक है, इसका अंदर का व्यू आप लोग देख पा रहे होंगे। यहाँ पे हमारा मेन ट्रांसफार्मर है 40040 10 एम्पियर का है। ठीक है, और यहाँ पे ये मॉड्यूल है और ये इसका ड्राइवर बोर्ड है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने स्पीकर जोड़ रखा है, तो मैं यहाँ पे साउंड को देकर आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो मैं एक सॉन्ग को प्ले कर लेता हूँ।